दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि ट्रेन के इंजन का वजन कितना होता है? तो चलिए आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, भारतीय रेलवे के द्वारा ट्रेनों को चलाने के लिए दो तरह के इंजन का प्रयोग किया जाता है। पहला डीजल इंजन लोकोमोटिव जो डीजल के द्वारा चलता है, दूसरा इलेक्ट्रिक इंजन जो कि बिजली के द्वारा चलता है। डीजल इंजन का वजन करीब 1,13,000 किलो तक का होता है और डीजल इंजन की ऑयल कैपेसिटी 5,000 लीटर तक की होती है। वहीं बात करें इलेक्ट्रिक इंजन की तो इसका वजन करीब 2,20,000 किलो तक होता है, जो डीजल इंजन से वजन में दुगना होता है। ट्रेन के इलेक्ट्रिक इंजन का